Okay, so the chapter is cyber ethics, and in this chapter there are some IT linked terms are given there. First is your behavior are doing something here. So your behavior is your in another word you can say it is a etiquettes. Okay, so whenever you are online and your behavior is there, that behavior is called netiquettes. Clear? Online behavior of a user is called netiquettes. So it is a combination of two words, network and etiquettes. So in exam, there may be one question, what is etiquettes? So it is the network etiquettes or netiquettes are some that are acceptable for online behavior. Okay, so now next is mention some guidelines which are to be followed to be good etiquettes. So just like your normal life, there are some good behavior. In the same way, there is an online behavior. So there are some rules. First rule is be aware of what you post online. Jab bhi aap koi online post karte ho, so you're in social networking websites, your post, you must aware about what you post online. So aap karne ja rahe ho, uske bare mein aapne aapko pata hona chahiye, you are aware about that. Ki whether that is a fake information, that information may affect on other person. So you must aware about that. Next is be careful of what you say. जब भी आपने ऑनलाइन अगर आपने कोई भी एक्टिविटी करते हो, आप जो भी वर्ड्स आप बोल रहे हो, सपोज इन ए चैटिंग और इन एनी वीडियो अपलोड, यू मस्ट कंसीडर कि आपके वर्ड्स हैं वो कौन से वर्ड्स हैं. क्या आपके वर्ड्स से किसी पर्सन के लिए हार्मफुल तो नहीं है? ठीक है, तो नेक्स्ट इज वी नो दैट व्हेनेवर यू आर यूजिंग ऑनलाइन, your information is a private information. आपने ईमेल आईडी में लॉगिन किया, your private email सकते हो. When you are online in social websites, तो उस समय जो आपने कईयों को आपने friends बनाया होता है, कईयों को friends नहीं बनाया हुआ, इसका मतलब your private information is there. This is called privacy. In IT terms, it is called privacy. So remember one thing. You must not break the privacy of another person, and must also maintain your privacy. These are the two things you must maintain. Next is be truthful. Don't use the fake information. ठीक है ना, information आप compose करना चाहिए आपको, ना ही fake information आपको forward करनी चाहिए. Next is credit the source for when posting. जब भी आपके पास कोई भी पोस्ट आ रही है, आप उसको क्या कर देते हो, फॉरवर्ड कर देते हो, या फेसबुक में कोई भी इंफॉर्मेशन आप अपलोड कर देते हो. मेंशन द क्रेडिट मींस कहां से आपको ये इंफॉर्मेशन मिली है. इन 2021 सेंट्रल गवर्नमेंट ने काफी जो आईटी रूल्स चेंज किए हैं. नाउ इफ देयर इज एनी प्रॉब्लम विद एनी पोस्ट, सोशल नेटवर्किंग की भी हो सकती है, व्हाट्सएप की भी हो सकती है, इन दैट केस the company will have to say the source of creation. कहाँ पे वो वीडियो बना है, कहाँ पे वो किसने वो फॉरवर्ड किया है. यस बेटा, एक्सक्यूज मी सर, सर आज सर प्लस टू की क्लास नहीं सी 10:10 पर. बेटा आदित्य सर विल टेक द क्लास बेटा. ओके सर, ठीक है. So next is share expert knowledge. Means whenever you are sharing something, तो अगर आपने sharing करनी है तो किसी expert की आपकी information है तो वो expert करो. यहाँ ये ना हो कि कोई information आपको मिली है वो fake भी हो सकती है, उसमें कोई truthness नहीं भी हो सकती. आप क्या करते हो, information आई forward करते हो.
जस्ट लाइक इन द केस ऑफ कोविड, कोविड में आपने कोई किसे खत्म होता है आगे फॉरवर्ड कर रहे हो, आपके पास ये नहीं पता कि वो जेन्युइन इंफॉर्मेशन है कि नहीं, किसी एक्सपर्ट की इंफॉर्मेशन है, यू शुड शेयर, अदरवाइज नो. और बी केयरफुल व्हेन स्पीकिंग अबाउट एनी रिलीजन और सोसाइटी. तो प्रेजेंट टाइम लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स आर देयर कि आप किसी भी रिलीजन के बारे में कोई भी कमेंट कर देते हो, सो दैट इज रॉन्ग. सो नेक्स्ट इज be a human, use a signature. I will discuss what is a signature. Here signature means not a signature with the help of any pen or digital pen. This is a digital signature. Later we will discuss what is the meaning of a signature. Next is cyber ethics for e-commerce. Now tell me, in class plus one there will be science, medical, non-medical and commerce. And aap mein se kai student commerce bhi lenge. So tell me, what is commerce? Exactly what is the meaning of commerce? Commerce ka exactly meaning kya hai? So look at here, no talking. Beta, in there are different sector in society. Indian, agar aap economy mein bhi lo, to there are different sectors. One is agriculture. Second is your production, manufacturing. Third sector is commerce. ठीक है? अब commerce का meaning क्या है? Suppose किसी मैन्युफैक्चरर ने एक प्रोडक्ट बनाया, वो प्रोडक्ट ऑटोमेटिकली फाइनल कंज्यूमर के तक नहीं जाता. ठीक है, यू आर ए फाइनल कंज्यूमर, वी परचेज वन प्रोडक्ट. ठीक है, अब इन बिटवीन मैन्युफैक्चरर एंड फाइनल कंज्यूमर देयर इज अ चेन. ठीक है, दिस चेन इज कॉल्ड कॉमर्स. ओके, फॉर एग्जाम्पल ट्रांसपोर्टेशन इज देयर, दिस इज ए पार्ट ऑफ कॉमर्स. There is a wholesaler is here, again commerce. Retailer is here, again commerce. Banking is here, because banking is provide finance to manufacturer. Again, this is a part of commerce. Then insurance is here. It means trading. Trading means buying and selling. Trading and trading aids is called commerce. So, ये commerce का meaning है. ठीक है, कॉमर्स doesn't mean कि अकाउंट्स है, बिजनेस स्टडीज है, ये तो सब्जेक्ट्स हैं. तो इन्हीं सब्जेक्ट्स में ये चीजें कवर हो रही हैं. तो अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन जो आप स्टोर करते हो आप किसी बिजनेस की, दैट इज आल्सो ए कॉमर्स. सो ई कॉमर्स वेबसाइट्स, द वेबसाइट दैट आर सेल द गुड्स. ठीक है, दीज आर कॉल्ड ई कॉमर्स वेबसाइट्स. ठीक है, तो देयर आर लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स. रीजन इज कि वहां पे जो आप प्रेजेंट टाइम यूज कर रहे हैं, आप सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स यूज करते हो या आप ई कॉमर्स वेबसाइट यूज करते हो, दे दीज वेबसाइट यूज योर डाटा. वो आपका डाटा आगे जाके शेयर करते हैं, सेल करते हैं आपके डाटा को. सो देयर आर सम एथिक्स फॉर ई कॉमर्स. फर्स्ट इज प्राइवेसी. व्हेन यू बाय समथिंग यू फिल योर डिटेल, योर कॉन्टेक्ट नंबर, योर एड्रेस, एवरीथिंग इज देयर, योर बैंक डिटेल इज देयर, योर क्रेडिट कार्ड इज डिटेल इज देयर. So your privacy must be maintained by these companies. So this is called privacy. Privacy means your personal data. So next is this, these are the ethics for e-commerce company. Next is बेटा एक रिपीट करना, कौन सा कह रहे थे बेटा?
आप सिट डाउन में बता दो। देखो इन जब हम यहाँ पे डिस्कशन कर रहे हैं, ये सिर्फ अभी ई कॉमर्स के बारे में नहीं है, इट कवर योर योर सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स। सो वेन एवर यू आर इंसर्टिंग और एनी रॉन्ग पोस्ट, इट मीन इट मे मिसलीड अदर्स, तो उनके लिए वो प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो अगर आपके पास सपोज आपने सोशल ई कॉमर्स वेबसाइट में गलत अपनी डिटेल, आपकी कहाँ पे जाएगी? ई कॉमर्स में जाएगी, ठीक है ना? ई कॉमर्स में जाएगी तो वो तो आपको ठीक इन्फॉर्मेशन ही देनी पड़ेगी, आपका बैंक अकाउंट ठीक ही दोगे आप पेमेंट करने के लिए, योर नेम, योर एड्रेस, एवरीथिंग शुड बी करेक्ट, ठीक है? यस बेटा, वन मिनट। So look at here. तो वो जो इन्फॉर्मेशन आपकी करेक्ट ही जाएगी, अब वो करेक्ट इन्फॉर्मेशन मे बी बाय दैट कंपनी फॉर अदर पर्पस, सो दैट्स व्हाई, ठीक है? तो वो साइबर एथिक्स का पार्ट है, साइबर एथिक्स। नहीं, आई एम सेइंग सिक्योर नेटवर्क इज डिफरेंट थिंग। सिक्योर नेटवर्क मीन्स डेटा इज डिलीवर्ड फ्रॉम सेंडर टू रिसीवर विदाउट एनी टाइप ऑफ लीकेज, ठीक है? तो किसी जो थर्ड कोई पर्सन है उसको देख ना सके, पर जब आपका डाटा इज डिलीवर्ड टू दी थर्ड रिसीवर, ठीक है, वो रिसीवर उसको मिसयूज कर रहा है, ठीक है? आपने एक प्रोडक्ट परचेज किया, सपोज एक फेसबुक में आप प्रेजेंट टाइम में ना एक कंसेप्ट बहुत पॉपुलर है, डाटा साइंस इन लोअर क्लासेस, गर्ल्स नॉट टॉकिंग बेटर, इन नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो अभी चेंज हुई है, सीबीएसई ने क्लास 6 से कोडिंग शुरू कर दी है। कोडिंग मीन्स कि आपके पास जो आप 9th में जाके जैसे पाइथन कर रहे हो, सेम थिंग इंट्रोड्यूस्ड इन क्लास 6 ऑनवर्ड। रीजन ये है कि उसमें एक कुछ टॉप चैप्टर है डेटा साइंस। प्रेजेंट कंपनी क्या करती है, जब भी आप ऑनलाइन होते हो, यू आर यूजिंग वेबसाइट एंड नेटवर्किंग वेबसाइट, ईमेल, एवरीथिंग इज देयर, तो आपके कुछ ट्रेंड होता है, आपका कुछ लाइक्स होते हैं, कुछ डिसलाइक्स होते हैं। ये कंपनीज उस डेटा साइंस यूज करके, ये पाइथन का टॉपिक है, आपकी स्टडी करती, आपके बारे में इतनी डिटेल ले लेती है कि उनको पता है कि आपकी कुछ परचेज करने जाते हो तो आपकी कौन सी लाइकिंग है, कौन सी डिसलाइकिंग है, किस ब्रांड को आप प्रेफर करते हो, एवरीथिंग इज सेव्ड इन ए डिजिटल फॉर्म। And after digital form, these are analysis, data analysis is there, data science is there. वो आपके graph बना के आपके किस, आपको उनको ये भी clear होगा कि when you log in, you online and which website you are watching, you are assessing, everything is stored. ठीक है? तो ये जो आपके पास है, ये IT जो भी company है, आपके data को आगे जाके use करती है। जैसे अभी Facebook ने indirectly ये सब किया है कि वो जो ई कॉमर्स कंपनी को आपका डाटा सेल करते हैं। इवन योर डाटा, यस बेटा, नो टॉकिंग, योर डाटा, योर बैंक डिटेल, अभी लास्ट ईयर एसबीआई और भी कई कंपनी है, उसका मैक्सिमम क्रेडिट डेबिट कार्ड का जो डाटा है वो आपके पास इंटरनेट में अवेलेबल है। लोगों ने उसको सेल उसको इंटरनेट में सेल करने के लिए उसको पोस्ट किया हुआ है। तो देयर आर टू टाइप ऑफ नेट, वन नेट यू आर यूजिंग, ठीक है, अनदर इज अ डार्क नेट, ठीक है? तो उसमें क्या है, इलीगल एक्टिविटीज आर देयर, सो सारी की सारी, इसका मतलब ये हुआ कि प्रेजेंट टाइम में योर डाटा इज नॉट सेफ। ये भी हो सकता है कि जो आईटी कंपनी, जो भी बैंकिंग कंपनी में जहाँ पे सर्वर में देयर इज एनी पर्सन इज देयर जिसकी ड्यूटी है, उस पर्सन ने उसको डाटा को कॉपी किया और आगे ट्रांसफर कर दिया हो। लॉट ऑफ सिक्योरिटी इज देयर, इवन देन द आईटी एक्सपर्ट्स आर देयर, हैकर्स आर देयर फॉर यूजिंग दैट, क्लियर? सो दैट्स व्हाई साइबर एथिक्स आर देयर। साइबर एथिक्स आर सेइंग कि बी ट्रूथफुल एंड बी ऑनेस्ट एंड डोंट you can say ki don't be harmful for others.
नेक्स्ट इज ओके बेटा इन दिस आईटी कंपनी इनको ये क्लियर करना चाहिए इफ देयर इज अ कस्टमर डेटा इज देयर हाउ दे कैन हैंडल whether they protect in your their server or they are using that particular data with other companies. For example, Facebook and WhatsApp. Now WhatsApp Facebook ने WhatsApp company को purchase कर लिया हुआ. अब WhatsApp का data क्या Facebook में use हो रहा है कि नहीं हो रहा? ठीक है? तो ऐसी चीजें अभी आपने देखा होगा privacy के ऊपर WhatsApp का काफी conflict रहा है. ठीक है? Central government के साथ. तो ये चीजें जो हैं ये साइबर एथिक्स का पार्ट है. नेक्स्ट इज कस्टमर को आपके पास चॉइस होनी चाहिए कि वो अपना डाटा शेयर करवाना चाहता कि नहीं चाहता. ये व्हाट्सएप के साथ था. व्हाट्सएप पहले क्या कर रहा था कि पॉलिसी में आपको करना ही पड़ेगा शेयर. ठीक है? तो ये कस्टमर के पास राइट होना चाहिए कि वेदर ही और शी वांट टू शेयर योर देयर डाटा विद अदर्स. नेक्स्ट इज सेफ गार्ड यूजर प्राइवेसी. हाउ वी कैन सेफ गार्ड द प्राइवेसी. वन इज The seller must clear the state how the user data will be shared. मतलब उसको अपने वेबसाइट में बेटा डोंट यूज these things. I think आप यूज कर उसको CPU पड़ा होगा. For example, e-commerce company, Amazon, maybe any different companies are there. In website, they must mention the टर्म्स एंड कंडीशन. आप क्या करते हो प्रेजेंट टाइम यू इंस्टॉल एनी सॉफ्टवेयर वहां पे टर्म्स लिखी होती हैं. टर्म्स को विदाउट रीडिंग एक्सेप्ट दिस एंड व्हेन यू क्रिएट द प्रोफाइल इन ई कॉमर्स कंपनी वेबसाइट यू नेवर रीड द इंस्ट्रक्शंस. वहां पे इंस्ट्रक्शंस में लिखा होता है योर डाटा कैन बी यूज्ड. आपने देखा ही नहीं होगा आप उस एक्सेप्ट कर लेते हो. ठीक है बेटा देखो दिस इज द प्रॉब्लम विद अस. दैट्स व्हाई दीस आईटी कंपनीज आर taking benefit of from us, better. That's why we are accepting the terms. Okay. Otherwise, in every website, good website, e-commerce website, terms and conditions are there. Okay. Next is the seller or merchant must ensure that the user has gone through all the conditions. That's why you are clicking on accept. Okay. So, yes, sir. What? Then it means there is an agreement between you and that company. You are accepting. ठीक है? आप घर पे आपके कुछ पड़ा हुआ है. Mean you are accepting कि इसको उठा के ले जाओ आप. Just like that. Next is the seller must ensure that the user about data safety by implementing the measure. तो user को पता होना चाहिए कि privacy को कैसे maintain कर सकते हैं. There are some rules and regulation later on we will discuss. Next is the user must go through the terms and condition but presently koi bhi nahi aap mein se theek hai even including me aap never we read the instructions and conditions we accept that. Next is frauds. So frauds present time maximum frauds are online frauds. Theek hai there are so many type of frauds are there. Non delivery of goods it means you purchase something and delivery is not there. ठीक है? Second is company there is a fake companies are there. ठीक है? आप order place कर रहे हो company तो भाई नहीं है तो आपको कोई भी product नहीं मिलेगा. Third is stealing information. These companies are getting the information from you and may use in other places. This is also a type of fraud. Then fraud with your payment. Okay? You are making the money. ठीक है? आपने उसको पेमेंट की है आपके पास पेमेंट तो आपकी मनी आपके पास किसी और के पास चलेगी. आपको ना गुड्स मिली है हो सकता है कंपनी फेक हो. ठीक है? कई बार एसबीआई की वेबसाइट फेक होती है. यू फिल यूजर आईडी एंड पासवर्ड वो किसी और के पास चला जाता है. ठीक है? तो दीज टाइप्स ऑफ फ्रॉड्स आर देयर. फोर टाइप्स ऑफ फ्रॉड्स आर देयर. नाउ क्रेडिट कार्ड फ्रॉड्स बेटा देयर आर टू टाइप ऑफ कार्ड्स क्रेडिट कार्ड एंड डेबिट कार्ड. टेल मी डिफरेंस बिटवीन दीज. Yes.
बेसिकली डेबिट कार्ड इज ए ट्रांजेक्शन फ्रॉम योर अकाउंट, योर मनी, ओके. बट क्रेडिट कार्ड इज जस्ट लाइक ए लोन, दैट फीचर इज गिवन बाय योर बैंक. ठीक है, आप बैंक को बाद में पेमेंट करते हो. ठीक है, जितनी अमाउंट आप उसकी बैंक की यूज करोगे, सपोज आई एम स्पेंडिंग 10,000 एंड लेटर ऑन एट द एंड ऑफ द मंथ आई विल हैव टू पे द मनी टू बैंक, दिस इज कॉल्ड डेबिट कार्ड. क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड मीन्स जस्ट योर मनी, यू आर यूजिंग योर मनी विद द हेल्प ऑफ एटीएम कार्ड. एटीएम कार्ड्स आर आल्सो कॉल्ड डेबिट कार्ड. नेक्स्ट इज समटाइम योर आईडी, योर पिक्चर, योर डिटेल मे बी यूज फॉर क्रिएटिंग सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट. एंटिटी ऑपरेटर, आपके पास एक आपकी जो आपका नेम, आपका अकाउंट डिटेल, आपकी पिक अगर आप यूज हो रही है, ऐसे भी फ्रॉड्स हो रहे हैं. ठीक है, नेक्स्ट इज हाउ टू स्टॉप द फ्रॉड. वन इज ऑफिशियल, एक तो आपके पास बेटा ये फ्रॉड्स को रोकने के लिए, एक तो आप व्हेनेवर यू आर यूजिंग सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स और यू आर यूजिंग एनी वेबसाइट, बी श्योर दैट देयर आर सम सिक्योरिटी मेजरमेंट्स आर देयर. फॉर एग्जांपल इन प्लेस इन SBI वेबसाइट और इन योर Gmail और इन योर Yahoo मेल, एवरीवेयर HTTPS प्रोटोकॉल इज यूज. इट मीन्स दिस प्रोटोकॉल इज श्योर, इंश्योर यू इज सेफ्टी मेजरमेंट. किसी वेबसाइट के साथ अगर ऐसा प्रोटोकॉल नहीं है, 99% चांस है कि वो वेबसाइट फेक है. क्लियर. नेक्स्ट इज व्हेन वी ओपन एनी वेबसाइट देयर इज अ लॉक सिस्टम इज हियर, लॉक साइन इज हियर. दिस लॉक इज कॉल्ड डिजिटल यस सर्टिफिकेट. तो इफ यू क्लिक ऑन द डिजिटल सर्टिफिकेट, इट विल गिव द इंफॉर्मेशन अबाउट द कंपनी एंड द ड्यूरेशन ऑफ योर सर्टिफिकेट. ये देखो, ये 24/5/2020 से लेके 1 June 2022 तक का ये इसको एक सर्टिफिकेट लिया हुआ है. तो दिस इज ए सर्टिफिकेशन अथॉरिटी इन USA दैट गिव द सर्टिफिकेट. दिस इज इंडिकेट दैट दिस इज नॉट ए फेक वेबसाइट. अगर किसी वेबसाइट के पास डिजिटल सर्टिफिकेट नहीं है, दैट वेबसाइट मे बी फेक वेबसाइट. क्लियर. Another term is used, digital signature. Now tell me, what is digital signature? Signature with the help of digital pen. देखो आप, for example, in my email ID, I am receiving suppose 10 emails daily, maybe 10, maybe 5, maybe 6. But in the case, take the example of Reliance company. हो सकता है वहाँ पे उनको daily 1000s ईमेल आती हूँ. ठीक है, अब उनमें से कुछ ईमेल्स मे बी फेक, मे बी यू कैन से यू कैन ट्रस्ट ऑन दैट दिस ईमेल. तो एक डिजिटल सिग्नेचर गवर्नमेंट अथॉरिटी प्रोवाइड करती है. वो आपके पास एक कोड होता है जो सेंडर को भी पता है और रिसीवर को भी पता है. जब आप ईमेल के साथ उसको अटैच कर देते हो, तो रिसीवर को पता लग जाता है कि ये किस पर्सन ने ये ईमेल भेजी है और वो जेन्युइन है कि नहीं. जस्ट लाइक ए डिजिटल सर्टिफिकेट, इट आइडेंटिफाई वेदर द वेबसाइट इज ए जेन्युइन और नॉट. डिजिटल सिग्नेचर्स फाइंड विद द हेल्प ऑफ डिजिटल सिग्नेचर वी फाइंड आउट वेदर द सेंडर ऑफ एनी मैसेज इज जेन्युइन और नॉट. क्लियर. सो वी विल हैव टू परचेज दैट सिग्नेचर. ठीक है, उसको परचेज करने पड़ते हैं. तो आजकल EPF जो है उसमें भी डिजिटल सिग्नेचर चलते हैं. जैसे फॉर एग्जांपल आप मनी ट्रांसफर कर रहे हो EPF के थ्रू, एम्प्लॉयर कर रहा है, पहले सिग्नेचर अटैच करने पड़ते हैं. बेटा OTP इज ए फीचर दैट इज यूज फॉर योर ट्रांजैक्शंस. ठीक है, वो उसके लिए यूज होता है. वो ये आपके पास एक परमानेंट नहीं है. ठीक है, एक आपके पास सिक्योरिटी फीचर है. ठीक है, पर ये कोई प्रोटोकॉल या डिजिटल सर्टिफिकेट का पार्ट नहीं. आप OTP तो बेटा कोई फेक वेबसाइट भी भेज सकते हो. क्लियर. तो नेक्स्ट इज यस एनी डाउट
ऑनलाइन स्टूडेंट्स एनी डाउट बेटा? यस भूमिका, यस सर, एनी डाउट इन दिस बेटा? सर आपने जो ओटीपी वाला बताया वो फिर से बता दो प्लीज। बेटा ओटीपी इज ए सिक्योरिटी फीचर बट इट इज नॉट ए सिक्योरिटी स्टेप्स, ठीक है? अदरवाइज टू स्टेप्स में आपके पास आएगा डिजिटल सर्टिफिकेट, डिजिटल सिग्नेचर्स आते हैं। यस नो टॉकिंग नाउ। हाउ वी कैन स्टॉप द फ्रॉड? फर्स्ट इज सिक्योर पेमेंट मेथड, ठीक है? सेकंड वन इज यू फॉलो द ऑफिशियल गाइडलाइंस ऑफ द कंपनी, ठीक है? कंपनी कौन सी गाइडलाइंस लिख रही है वो आप उसको फॉलो करो। बेटा बेस्ट वे इज जब भी आपके पास कोई ओटीपी आता है और अगर आप शेयर कर रहे हो, ठीक है, वहां पे प्रॉब्लम क्रिएट होती है। अदरवाइज किसी में भी आपके पास, यहाँ तो आपके एक और भी आजकल चल रहा है